बोलिए। वो डिलीट के फिर से शुरू आप लोग अगर 1 मिनट हल्ला बात करेंगे। हम लोगों के टीम में इस वक्त मेडिकल टीम आई हुई है। हम लोगों के टीम में इस वक्त एक मेडिकल की टीम भी आई हुई है, जिसमें एक असिस्टेंट है और जो बाकी मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स लोग हैं, ये कमर आशिफ ये भी मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं। हम लोग साथ का दवाई है हम लोग देने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे सर्दी खांसी बुखार बच्चे को प्रॉब्लम है, इस तरह का कई प्रॉब्लम यहाँ पर हम लोगों को मिला और हम लोगों का ऐसा था अंदाजा कि ये भी बात होगा जरूर, तो हम लोगों के पास में ये मामला था तो हम लोगों ने दवा लिया। सफर इकबाल जो बेतिया से आए हुए खास करके ये बात हर रात में काम करने के लिए महफूज आए हुए आरा से खास करके काम करने के लिए और इंडिया से आए हुए जुनैद भाई इंडिया से हमारे आए हुए हैं। इस तरह से सारे लोग हैं, अफजल खान है। हम लोग दवाई का काम कर रहे हैं, आप लोग नीचे के जो दवाई हम लोग दे रहे हैं वो सेहत कितने दिन लौट जाए। थैंक यू।